तो दोस्तों अगर आप एक ज़बरदस्त सा कैबिनेट काफ़ी अच्छे बजट में देख रहे हो तो आप इसे देख सकते हो। ये है एंटी स्पोर्ट का 100E, जिसमें आपको 3 फ़ैन फ्रंट में मिल जाते हैं और साइड में आपको बैक साइड में भी एक फ़ैन मिल जाता है। तो 4 प्री इंस्टॉल फ़ैन के साथ ये कैबिनेट आता है और काफ़ी अच्छे बजट में, मतलब 3000 से लेके 3500 के बजट में आपको ये मिल जाता है। और इसमें आपको यहाँ पर टेम्पर्ड ग्लास भी है, तो काफ़ी अच्छा स्पेस वगैरह है। और ऊपर से आप देखोगे तो कुछ इस तरीके से आपको दिख जाता है। तो ये कैबिनेट आप इसे चूज़ कर सकते हो 4 प्री इंस्टॉल फ़ैन के साथ।